Are you involved in a car accident? Exercise your legal rights for accident benefit claims. Accident services at a reasonable charges. Traffic tickets, speeding, careless driving, driving without insurance, red light, and all other driving violations. We also help in landlord and tenant matters. Our legal team serves you better. For all your legal needs, call Manan Legal Services at 416-629-8344. 416-629-8344. Your peace of mind. InsureIt Group of Companies InsureIt. Commercial Insurance, Business Insurance, Professional Insurance, Home and Auto Insurance. Aapki zarurat ki har insurance ka khayal. Truck te delivery van di insurance vi karne haan. Tuhadi zuban bolan wale Arshad Mehmood. 647-686-6465. Branch Manager, InsureIt Group of Companies. With an experience of over 40 years. Call Arshad Mehmood at 647-686-6465. 647-686-6465. ٹیک ٹی وی کی جانب سے بلا تکلف ٹاک شو میں طاہر گورا آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. ناظرین, آج ہم ایک بار پھر جناب طارق فتح صاحب کو اپنے اسٹوڈیو میں مہمان کیے ہوئے ہیں اور ان سے ہم باتیں کریں گے ان کے نئے دورہ ہندوستان کے حوالے سے. طارق فتح صاحب, خوش آمدید. اسٹوڈیو تشریف آوری کا شکریہ. آپ کی غیر موجودگی میں آپ کے حامی اور آپ کے مخالفین دونوں یہ سوچ رہے تھے کہ آپ کو انڈین سٹیزن شپ کب ملے گی. کوشش تو ہے اور دونوں کی دعائیں لگ جائیں تو مل بھی جائے گی. میں نے تو پرائم منسٹر صاحب سے بھی کہا کہ کچھ کر, لیکن قانون ہندوستان کا ایسا ہے کہ وہ لوگ جو پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں ان کو شاید بڑی مشکل سے ملتا ہے. میں نے ان سے کہا کہ وہ تو ایک سنگر جو ہے اس کو مل گئی ہے تو میں بھی گانا وانا گا لیتا ہوں, لیکن اب مل جائے تو ٹھیک ہے. دل سے تو ہیں ہی ہندوستانی ہم, دشمن تو یہی کہتے ہیں. نہیں, جو دشمن آپ کو کہتے ہیں کہ آپ دل سے ہندوستانی ہیں, وہ ہو سکتا ہے کہ دل سے ہندوستانی نہ ہوں, مگر ہندوستانی تو اوریجن کے اعتبار سے ہم سب ہی ہیں. اب ان کے نصیب اچھے نہیں تو میں کیا کروں. جو اپنے ماں باپ سے انکار کرتے ہوں ان کو کون پوچھتا ہے. دیکھیں نا, جب پشاور سے لے کے گوادر تک, یہ اصل ہندوستان تو وہ علاقہ ہے نا جہاں بامیان کے اسٹیچو ہیں, جہاں بدھا کے اسٹیچو ہوں, وہ علاقہ ہندوستان کیسے نہیں ہوگا. پنجاب ہے, کرکشیترا, مہا بھارت, لاہور, یہ سب تو دریا سندھ ہی ہندوستان ہے. بغیر سندھ دریا کے کیا ہندوستان ہے؟ اور سندھ دریا پہ رہنے والے کہہ رہے ہیں کہ ہم ہندوستانی نہیں ہیں. ہے تو یہ دکھ کی بات, المیہ کی بات ہے. چلیے, آپ ہمیں یہ بتائیے کہ اس بار دورہ ہندوستان کے دوران آپ کی کیا فائنڈنگز رہی وہاں کے مسائل کے حوالے سے؟ سیاست میں وہاں بہت اتھل پتھل ہے, جرنلسٹوں کا اور کچھ وہاں پر اداکاروں کا اور کچھ آرٹسٹوں کا کہنا ہے کہ کوئی تھوڑا سا فریڈم آف ایکسپریشن کا ایشو چل رہا ہے, مسلمانوں کے ایشوز ہیں. میں بہت ساری باتیں ایک ساتھ چھیڑ رہا ہوں, تو ایک ایک کر کے بتائیے. میں گیا تھا اندور لٹری فیسٹیول میں, ان لوگوں نے بلایا تھا اور وہ تھا ایک ہفتے کے لیے, وہ کھنچ کے 6 ہفتے ہو گئے. لیکن یہ تمام جو مسئلے آپ کو باہر سے لگتے ہیں کہ یہ ہندوستان میں پرابلم ہے, میں اسے دیکھتا ہوں ہندوستان کی وائبرنسی میں کہ نان سٹاپ وہاں جو سیاسی عمل ہے, یعنی دائیں بازو کا اور لیفٹ ونگ اور رائٹ ونگ کا, اگر اسے کہہ بھی سکیں یا بی جے پی یا کانگریس سمجھیں, بیچ میں کمیونسٹ پارٹی والے بھی اس سائڈ پہ آ جاتے ہیں. رائٹ ونگ پہ آپ سوچیے آر ایس ایس ہے یا جس کو بھکت کہتے ہیں لوگ, بھکتی یا سنگی جو ہیں, وہ پورا میپ ہے کچھ 7-8 سیاسی جماعتوں کا جس میں زیادہ تر 80% آبادی ہندوؤں کی ہے, تو ہندو عمل ہوگا. ان کا آپس میں تلخی ہے, جنبش ہے, الیکشن ہے, ہارتے ہیں جیتتے ہیں, یہ علامت ہے زندگی کی. ہم مسلمان جہاں رہتے ہیں ہمیں موت اور جسے فوسیلائزڈ ایگزسٹنس جسے کہتے ہیں, جس میں چینج نہیں ہوتا. ایک بادشاہ آیا 80 سال تک نہیں گیا, وہاں ہر 5 سال بعد حکومت بدلتی ہے جیسے امریکہ میں بدلتی ہے.
ہمیں عادت نہیں ہے مسلمانوں کو جمہوریت کی, ہمیں سلطانوں کی امنگ ہے, بادشاہوں کی پیاس ہے, ہمیں غلامی کی عادت ہے. تو ہمیں اپنی نظر سے ایسے لگتا ہے دیکھو ہندوستان میں کیا ہو رہا. بھئی یہ تو انسان کا انسان سے جب بھی ٹکراؤ ہوگا تو تلخی تو ہوگی, میاں بیوی میں بھی ہوتی ہے. تو ہندوستان از اے ویری ایکٹیو وائبرنٹ سوسائٹی, اور اپنے اندر ہندوستان انوالوڈ ہے. آپ سمجھیے کہ وہ جو کیلیفورنیا میں اٹیک ہوا, یہ سب وہاں یہ مین چیز خبر بھی اتنی نہیں بنتی. ان کے اپنے مسائل اور اپنے تلخیاں یا اپنی جو فرکشن ہے اس کو سالو کرنے میں اتنا ٹائم لگتا ہے, اور اتنا بڑا ملک ہے کہ میں تو بہت پازیٹیو ہو کے آتا ہوں. جو چیزیں بری بھی لگتی ہیں مجھے اس میں اچھائی نظر آتی. یہ ہو سکتا ہے کہ میں تھوڑا سبجیکٹیو ہوں, مجھے کچھ رومانٹک انڈین نظر آتا ہے, اٹ از کوائٹ پاسبل. یہ لیکن اگر ریشنلی آپ اس کو ایویلیویٹ کریں تو وہ ایک سوسائٹی ایوالو ہو رہی ہے. اب جب لوگ کہتے ہیں کہ بھائی دلی میں ہوا پولوشن ہے, میں اسے اس طرح دیکھتا ہوں کہ یہ اتنی پروگرس ہوئی ہے تو پولوشن ہے نا. اب وہ ٹھیک ہے کہ پولوشن گھٹانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں, کہ کیجریوال صاحب کہہ رہے ہیں کہ گاڑیاں آڈ ایون نمبر کی نہ چلائیں, اس پہ بھی ان کی تنقید ہوتی ہے. لیکن ایک شہر کا اس لیول پہ آنے کا مطلب ہے کہ وہاں مٹیریل اور فزیکل پروگرس اتنی ہوئی کہ وہاں کی ہوا خراب ہوئی. میں اس کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا ہوں, لیکن اٹ از ایویڈنس آف اے رائزنگ اسٹینڈرڈ آف لیونگ, کہ جہاں ہر شخص کے پاس اب موٹر سائیکل چلانے کی ایک قابلیت ہے, موبیلٹی ہے. جو پہلے لوگ پیدل یا بس میں آتے تھے اب وہ اپنی خرید کے آ رہے ہیں. وہ اور بات ہے کہ پبلک ٹرانسپورٹ بھی بلڈ ہو رہی ہے وہاں پہ. تو اس کو میں اس طرح سمرائز کروں گا کہ وہ اپنی ہی مسٹیک سے خود سیکھتے ہیں. اب یہ آپ نے اوارڈز واپس کرنے کی, جی یہ بہت اہم بات ہے. میں نے جاوید اختر صاحب کا انٹرویو دیکھا اس پہ, عامر خان صاحب کی بات پر بہت ہندوستان میں ایک نئی بحث چھڑی, ہنگامہ بھی ہوا. تو یہ کیا سیاسی ہے زیادہ؟ دیکھیں اگر انٹالرنس ہوتی تو جاوید اختر صاحب اور عامر خان یہ کہہ نہیں سکتے. اور میں نے تو وہاں ٹیلی ویژن کے پتہ نہیں کس طرح لوگوں کو پتہ چل گیا کہ میں ہوں, یا بے تحاشا بحث مباحثے میں حصہ لیا. اور میں نے دیکھا کہ مسلمانوں کا وہاں تو ویٹو ہے, وہاں آپ کسی مسلمان کو کرٹیسائز کر ہی نہیں سکتے. میں صحیح بتا رہا ہوں, میں حیران ہوں کہ ٹاک شوز کے اندر جو مولوی آ کے کہہ دیتا ہے دوسرے لوگوں کے منہ بند ہو جاتے ہیں. وہ بالکل امریکہ میں جس طرح ہر ایک کو دوپٹہ پہنایا جا رہا ہے کہ اگر آپ If you are not a racist, آپ دوپٹہ وہ حجاب پہنیں گے, وہی حشر وہاں پہ بھی ہو رہا ہے کہ بلیک میل ہے میجورٹی کمیونٹی کا کہ اگر آپ نے کہہ دیا کچھ مسلمانوں کا تو ہنگامہ ہو جائے گا. ابھی پچھلے دنوں دو ہفتے ہوئے ہیں, 51 لاکھ روپے کا انعام رکھا ہے ایک شخص کی گردن کاٹنے پہ جو اس وقت موجود ہے جیل میں. پہلے یہ ہوا کہ کسی ایک اعظم گڑھ کے ممبر آف پارلیمنٹ نے یہ کہا کہ یہ جو آر ایس ایس کے جتنے لوگ ہیں یہ شادی اس لیے نہیں کرتے کیونکہ یہ ہوموسیکشل ہیں, گے ہیں. وہ جو دوسرے صاحب تھے جن کا ہندو مہا سبھا سے تعلق ہے, انہوں نے غصے میں آ کے یہ کہہ دیا کہ گے ہونا کیا ہے, اسلام کے پیغمبر نعوذ باللہ وہ بھی گے تھے. اب یہ تو آپ گالی گلوچ چل رہی ہے, لیکن مسلمان مولویوں نے اوپنلی تھریٹ کیا کہ اس شخص کی گردن کاٹی جائے. ان میں سے ایک آدمی ابھی تک اریسٹ نہیں ہوا. وہ ہندو لیڈر جو ہے وہ تو جیل میں بیٹھا ہوا ہے. یہ بجنور کے مولوی جنہوں نے ٹی وی پہ آ کے کہا, آپ اگر دیکھیں تو کلپس موجود ہیں. تار صاحب ابھی جس دھمکی کی آپ بات کریں وہ دھمکی کیوں نہ ہم سن لیں ان کی زبانی. کملیش تیواری کے خلاف آج تمام مسلمانوں نے پردرشن کیا ہے, اور یو پی سرکار اور ہماری عدالتیں اس کو سزا دیتی ہیں تو ٹھیک, ورنہ بجنور کے مسلمانوں کی طرف سے اس کا سر قلم کرنے کا 51 لاکھ روپے کا اعلان کیا گیا ہے. 51 لاکھ روپے بجنور کے مسلمان دیں گے جو اس کا سر قلم کرے گا. کملیش تیواری تو جیل میں ہو یا کہیں بھی ہو لیکن بچ نہیں سکتا ہے, یہ چیتاونی ہے. وہ فری گھوم رہے,
उनकी दादागिरी चल रही है जी। मैं आपको टोकता हूँ, आप क्लिप्स की बात कर रहे हैं, तो आपके जो हिंदुस्तान में टेलीविज़न पर मुख्तलिफ मुज़ाकरे हुए, टॉक शो हुए, तो हमने यहाँ बैठ के कैनेडा में वो क्लिप्स देखे और मुझे उम्मीद है पूरी दुनिया में शायद वो देखे गए होंगे। तो आपकी इजाज़त से एक क्लिप हम शेयर करते हैं और उस क्लिप से हम बात को लेकर आगे चलेंगे जिसमें मौलाना साहब आपको टोक रहे हैं कि आप बात नहीं कर सकते। पहले ये क्लिप नाज़रीन को दिखाते हैं, नाज़रीन ये क्लिप देखिए। हाँ, ये भाषण किसी और को दीजिएगा। आपके अख्तियार, आप अल्लाह अकबर पे अगर बार बार टिप्पणी करेंगे मैं आपको बोलने नहीं दूंगा। एक मुकद्दस लफ्ज है, खुदा का नवा आला आला नहीं देंगे आप। क्यों किस तरह उस लफ्ज को क्यों वो कर रहे हैं? नहीं बोलूं, आपने सवाल किया मैं जवाब दे रहा हूं। तारिक फतेह साहब, ये क्लिप हमने दोबारा देखा, मैं आपको समझाऊं हुआ क्या। ये एक मौलाना साहब हैं, ये जो मौलवियों में बेहतर मौलवी हैं, इनके सामने जब बात हुई कि ये अल्लाह अकबर लेके मुसलमान गैर मुसलमान की गर्दनें काट रहे, बोले ये बात नहीं कर सकते आप। भाई क्यों नहीं कर सकते? अल्लाह अकबर पे बात नहीं होगी। अच्छा, इन मौलवियों को आदत है कि जब इनके सामने कोई बात करे और ये कह दें कि इस पे बात नहीं होगी, तो मैं आपको गारंटी से बताऊं, बात नहीं होती है। ये ब्लैकमेल इतना सख्त है मुसलमान लीडरशिप का कि उसी डिस्कशन में आप एक और चीज़ नोटिस करेंगे कि ये मौलाना साहब जो कि ऐसे एक्ट कर रहे हैं जैसे बहुत बड़े प्रो बीजेपी हैं और जो आरएसएस के उसमें स्पोक्समैन थे उनकी तारीफ कर रहे हैं, ये जो होस्ट है उसकी तारीफ कर रहे हैं, और मुझे वो प्रेजेंट कर रहे थे एज अ पाकिस्तानी, और उन्होंने कहा कि ये बिन लादिन के आप फॉलोअर हैं। अब इसमें जो वो कह रहे हैं उस पर मुझे एतराज़ नहीं, मुझे उस हिपोक्रेसी पर एतराज़ है कि ये मौलवी लोग टीवी के स्टेज पे, टीवी जब माइक ऑन है कुछ और कहते हैं और जब कमरा बंद होता है पीछे तो ये बिल्कुल मुख्तलिफ बात करते हैं। और अब सबको पता है हिंदुस्तान में कि मेरे हिसाब से, मैं गलत भी हो सकता हूँ, मेरा इम्प्रेशन है कि ये झूठ ही बोलेंगे, इनको बर्दाश्त करो, इनके मुँह से सच निकलना ही नहीं है। और एक अजीब तरह का ब्लैकमेल, ये समझ नहीं रहे कि मुसलमानों की लीडरशिप मौलवी के हाथ में कैसे आ गई। इतना बड़ा बड़ा इंटेलेक्चुअल है इस मुल्क में अंदर, लेकिन टेलीविज़न पे वही आप दाढ़ी वाला और टोपी पहन के एक आदमी आ जाता है जिसकी उर्दू ज़रा कड़क होती है, बिल्कुल दिल्ली वाली, और वो बैठ के। अब मैंने उस पर उन्हें कहा कि भाई पाकिस्तान तो आप लोगों ने बनाया, उस पर बड़ी उनको रंजिश हुई, गुस्सा आ रहा था अगर आपने देखा हो। लेकिन मैंने 1946 के इलेक्शन रिज़ल्ट देखें, दिल्ली के, पटना के, मुंबई के, पूरे ये जो सेंट्रल इंडिया हिंदी बेल्ट, हर जगह 80-90% मुसलमानों ने मुस्लिम लीग को वोट दिया जिसकी बेसिस पे पार्टीशन हुआ। तो पठानों ने या सिंधियों या बलोचियों ने, तो और पंजाब में भी तो मुस्लिम लीग की मिनिस्ट्री नहीं थी, तो पाकिस्तान तो बनाए उन्हीं लोगों ने जो हिंदुस्तान का बंटवारा करने के बाद फिर वहाँ रह गए। अब मौलाना साहब तो नहीं, लेकिन इनके माँ बाप या इनके दादा नाना, उन्होंने तो वोट दिया ना मुस्लिम लीग को। और किसी बात पे ये तैयार नहीं है ये मानने के लिए कि इनकी को गलती है। इनको ये नज़र आता है कि हम जब तक मुस्लिम पर्सनल लॉ और मुसलमान औरतों पे अपना शिकंजा जमाए हुए बैठे या लोगों की रूह को कब्ज़े में लिए हुए बैठे, हम लीडर हैं। और पाकिस्तान और दूसरे मुल्कों में तो मैंने देखा कि सेक्युलर लिबरल मुसलमान जो है वो इनके ख़िलाफ़ खड़ा हो जाता है। हिंदुस्तान में मैंने देखा कि सबसे ज़्यादा जो सेक्युलर और लेफ्ट विंग मुसलमान है वो भी मुस्लिम नेशनलिस्ट है, और वो बजाय इसके कि ओपनली एंटी इंडिया हो, वो एंटी अमेरिकन हो के एंटी इंडिया होता है, कि बड़ा दुख की बात है। और ये मैं समझता हूँ कि दूसरे लोग समझ लेते हैं कि किसी ना किसी अंदाज में हर इंडियन मुसलमान एंटी अमेरिकन मुझे नज़र आया। और मैं इनसे पूछता था कि आप क्यों एंटी अमेरिकन है, अमेरिका ने आपका क्या बिगाड़ा है? क्या जवाब देते हैं उनसे? ये कोई पूछता ही नहीं है। मुझे तो वो खामोश होकर कहते हैं कि अमेरिका ने ये किया, अमेरिका ने इराक में ये किया, अमेरिका ने सीरिया में ये किया, फलस्तीन में ये किया। अरे भाई, तुम्हारे करीब में बिल्कुल साथ में जो सबसे बड़ा मुसलमानों पे सानिया हुआ वो बांग्लादेश में जेनोसाइड हुआ, जिसमें हिंदुस्तान के मुसलमानों ने पाकिस्तान का सपोर्ट दिया। जब इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर थी तो उनके मुस्लिम कैबिनेट मिनिस्टर्स ने इंदिरा गांधी से कहा था, प्लीज़ डू नॉट इंटरफेयर इन इंडिया इन द मैटर्स ऑफ ईस्ट पाकिस्तान। तुम्हारे सामने 30 लाख मुसलमान मर गए, उस पर कोई गुस्सा नहीं आपको?
अमेरिका से आपको दुश्मनी है, बलूचिस्तान में खाना जंगी हो रही है, मुसलमान मर रहे हैं वहाँ, कुर्दिस्तान में मर रहे हैं, आपको कोई हिंदुस्तान के मुसलमान को ज़र्रा भर भी सॉलिडारिटी नहीं है बलूचिस्तान के मुसलमानों से या कुर्दिस्तान के, या इंडोनेशिया ने कब्ज़ा किया हुआ वेस्ट पापुआ पे, पता ही नहीं किसी को। मोरक्को ने 1974 से सहारा पे अपने ऑक्यूपेशन है, नहीं। वो अमेरिका दुश्मनी इज़ अ कोड वर्ड फॉर देयर रिजेक्शन ऑफ, मेरे हिसाब से, द इंडियननेस ऑफ देयर आइडेंटिटी। पहले वो अपने आप को मुसलमान मानते हैं, फिर अपने आप को इंडियन कहते हैं। जब तक हिंदुस्तान का मुसलमान इस हायरार्की में रहेगा कि पहले मैं उम्मा का हूँ फिर हिंदुस्तान का हूँ, तब तक वो आउटसाइडर ही रहेगा। देखिए, ये तो मुसलमानों का एक अमूमी रवैया है पूरी दुनिया में कि वो अपने आप को पहले मुसलमान समझते हैं, जो उनकी बुनियादी शनाख्त है, अगर वो पंजाबी मुसलमान हैं या कुर्दिश मुसलमान हैं, वो बाद में आते हैं। इसमें एक फ़र्क है जी, दुनिया में वाहिद जगह है जहाँ मुसलमानों को जमहूरी हक है बोलने का, वो हिंदुस्तान है। तो जब हिंदुस्तान का मुसलमान दोगलापना दिखाता है तो वो दुख की बात है। पाकिस्तान का मुसलमान या ईरान का मुसलमान कुछ कर भी ले, सोच भी ले, क्या फ़र्क पड़ेगा, उसने क्या कर लेना है। सीरिया में बोल के देख लिया 2.5 लाख मर गए, तुर्की में देखिए कहाँ आता तुर्क और कहाँ एर्दोगान की हुकूमत। तो हमारे तो नसीब ख़राब हैं जब मुसलमान मेजॉरिटी में होता है, मुसलमान जब माइनॉरिटी में होता है वहीं उसको सच बोलने का हक होता है, जैसे कैनेडा में आप हम यहाँ बात कर रहे हैं, ये बात हम पाकिस्तान में सऊदी अरेबिया में तो नहीं कर सकते, ये सिर्फ हिंदुस्तान में कर सकते हैं या अमेरिका में, बरतानिया में या यूरोप में। कहाँ मुसलमान एंटी है, एंटी अमेरिकन है, एंटी इंडिया है, एंटी यूरोप है। तो ये बदनसीबी हुई हमारी लीडरशिप की ना, हम में से किसी ने आके नहीं कहा कि तुम्हारी इसी में फ्यूचर है कि तुम हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को अपनी पहली किताब समझो, पहला जो आइडेंटिटी है हिंदुस्तान की है, उसके बाद तुम जो भी मजहब जो भी धर्म है उससे कोई ऑब्जेक्ट भी नहीं करता। तो ये मैं समझूं जो आप कह रहे हैं कि हिंदुस्तान के मुसलमानों की अक्सरियत वो अपने आप को हिंदुस्तान से एसोसिएट करने की बजाय उम्मा से एसोसिएट करते हैं, ये आपका परसेप्शन? नॉर्दर्न इंडिया का, नॉर्दर्न इंडिया का, और केरला में भी अब ये है। करेल के अंदर आप, मैं आपको क्या बताऊँ, अरबी लिबास पहन के लोग घूम रहे हैं। बॉम्बे में मैंने देखा हाजी अली के वो मज़ार जो है वो जो समुंदर में जाता है, हिंदुस्तानी मुसलमान अरब लिबास से क्या उसका ताल्लुक है, और वो भी टखने से ऊपर, एक मजाहिया अदाकार लगता है जैसे कोई, मतलब जॉनी वॉकर चला जा रहा है सड़क के ऊपर। किसने कहा कि आप अरब लिबास पहनेंगे तो आप जन्नत में, आप या हूरें आप पे ज़्यादा यू नो फिदा होंगी? हाँ मतलब अच्छा, ये एक बताइए तारक साहब, एक परसेप्शन है पाकिस्तान की तरफ से भी किया जाता है, हत्ता कि पाकिस्तान के सेकुलर लिबरल दानिश्वर भी इस परसेप्शन में बहुत आगे आ गए हैं, और मीडिया तो पाकिस्तान का करता ही, और मुसलमान जो बाहर के मुल्कों में रह रहे हैं ख़ास तौर पर पाकिस्तानी मुसलमान, उनका ये है जी कि हिंदुस्तान में मुसलमानों की जो पतली हालत है उसकी वजह, वो कहते हैं जी कि वो तरक्की नहीं कर पा रहे। कौन तरक्की नहीं कर पा रहे, किधर की बेवकूफ़ी बातें करते हैं। तो क्या आप ये कुएं के मेंढक, ना इनको आज़ादी का पता है, ना इनको अखबार निकालने का पता है, ना सच बोलना आता है, ना झूठ बोलना आता है। एक शख्स ईरान, सऊदी अरेबिया, पाकिस्तान में बैठा हुआ भाषण दे रहा है इंडिया को, कुछ शर्म करो ना, तुम बाइसिकल बना सकते हो, ना तुम्हें आईफोन आता है, ना तुम अपनी बंदूक बना सकते हो जो शादियों में हवाएं फायर करते हो, कुछ शर्म करके टुल्लू भर पानी में डूब मरो। हिंदुस्तान का मुसलमान इस वक्त, मैं आपसे कह रहा हूँ कि पूरे हिंदुस्तान को ब्लैकमेल कर रहा है, और ये कह रहे हैं कि पतली हालत है उनकी। मुझे तो नहीं समझ में आया किसकी पतली हालत है। 90% हिंदुस्तान का जो गरीब आदमी वो हिंदू है, जो 80-90% लोग गाँव के अंदर पिस रहे हैं, जो खुदकशी कर रहे हैं क्रॉप फेलियर्स की वजह से, हरियाणा हो या तेलंगाना हो, वो तो हिंदू है। आपने कब सुना कि मुसलमान जो है तबाह होकर मर गया क्योंकि उसको मस्जिद में जाने नहीं दिया? हर जगह ठेकेदारी चल रही है, वो गाय के गोश्त पे दो चार कोई वाकयात। अरे साहब मेरी बात सुनिए, उस पे बहुत रिएक्शन आया। देखिए हदीस ये है मुसलमानों के लिए कि प्रॉफिट मोहम्मद ने कहा कि गाय का गोश्त मत खाओ, ये जहर है। तो मुसलमान क्यों खा रहा है गाय का गोश्त? अच्छा, आपने कभी, बिल्कुल आपने कभी गाय का गोश्त खाया पाकिस्तान में?
मैंने भी नहीं खाया, आपने नहीं खाया, ना कोई पठान खाता है, ना अरब खाता है, ना तुर्की खाता है, ना ईरानी कोई खाता है, ना बंगाली खाता है। ये कौन खाते थे गाय का गोश्त? वो नवाब लोग जिनकी हुकूमत में हिंदुस्तानी हिंदू मेजॉरिटी में था और एक मुस्लिम माइनॉरिटी नवाब रूल करता था। तो हिंदुओं को जलील करने के लिए ये गाय का गोश्त खाते थे, जिसे हमको पाकिस्तान में कहा गया जब ये महाजिर आए यूपी से कि बड़े का गोश्त। हमने देखा नहीं कभी गोश्त गाय का, सोचा नहीं कि गाय का यहाँ आके स्टेक वेक सामने आया, वरना मुसलमान तो बकरे का गोश्त खाता है। गाय का गोश्त खाना सिर्फ उन इलाकों में है जहाँ आप किसी हिंदू को उस टू पुट हिम इन हिज प्रॉपर प्लेस, कि हम नवाब हैं अवध के, तुम क्या समझते हो हम गाय काट देंगे। अब बताइए, हैदराबाद में उस्मानिया यूनिवर्सिटी में बीफ पार्टी कर रहे हैं मुसलमान। आपका जब मजहब कहता है कि गाय का गोश्त मत खाओ, और ये कहते हैं कि ये अल्लाह ताला ने जानवर बनाया है दूध के लिए, मतलब अरेबिया में तो गाय होती नहीं है सर, तो झूठ भी इंतहा का और खुदा का खौफ नहीं है कि इतना क्लैरिटी है आपके मजहब में कि मुसलमानों को कहना चाहिए कि बीफ बैन होना चाहिए। और वैसे भी हमारे यहाँ मीटलेस डे होता था पाकिस्तान में, आपको याद होगा। सही, लेकिन देखिए आप हिंदुस्तान में हम देखें तो जो लिबरल वहाँ का तबका है, जो कांग्रेसी मिजाज के लोग हैं, या जो एंटी मोदी रिजीम है, उनका डेमोक्रेटिक हक है, वो ये समझते हैं कि गाय के गोश्त पर जो ये कुछ वाकयात हुए हैं, ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मसला है। मैं अवार्डों की बात भी साथ जोड़ना चाहता हूँ, बहुत सारे आर्टिस्ट अवार्ड वापस कर रहे हैं, तो ये सिचुएशन फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन लिबरलिज्म, इसको ये अवार्ड वापस दे दें, लेकिन ये गारंटी करें कि आइंदा कभी नहीं लेंगे। ये नहीं हो सकता कि अवार्ड को नचोड़ के उसका, यानी आम आपने लिया, उसको चूपा, उसको जूस पिया, उसको मचोड़ के उसकी गुठली रख के वापस छिलका और गुठली दे दी कि वापस ले लीजिए। कुछ तो शर्म करो, क्या दे रहे हो। और जैसे ही बिहार का इलेक्शन ख़त्म हुआ, अवार्ड देना वापस हो गया। दीज आर पोलिटिकल इशूज़। ये दानेश्वर का हक है कि वो अवार्ड वापस करता, लेकिन इसमें झूठ का थोड़ा सा रंग है। वो इसलिए कि जब 2-3 लाख हिंदू पंडित कश्मीर से निकाला गया और हिंदुस्तान की हुकूमत जो कांग्रेस की थी उसने कुछ नहीं बोला, तो इनकी माँ मर गई थी, इनकी क्या आवाज़ नहीं निकलती थी कि हम अवार्ड वापस कर रहे हैं। अपने ही मुल्क में एक हिंदुस्तान के हिंदू पंडित अपने ही मुल्क में रेफ्यूजी बन गया। कुछ तो मुसलमानों को शर्म आनी चाहिए थी कि वो वापस कर देते, कि हमारे नाम पर, हमारे मज़हब के नाम पर, हमारी उम्मत के नाम पर कश्मीर के ओरिजिनल रेजिडेंट निकाल दिए गए और कोई एक मौलवी नहीं बोला। मैंने एक मौलवी साहब से कहा कि आप कह रहे हैं आप आइसिस के नहीं हैं, तो भैया आइसिस के खिलाफ जाके लड़ लीजिए। और अगर इतना दमम नहीं है, क्योंकि दिल्ली में आमतौर पे लोग इस टाइप के, आपको पता है पाकिस्तान फ़ौज में भी वहाँ के लोग नहीं भर्ती होते, सिर्फ अफसर बनते हैं, ये मुशर्रफ साहब टाइप के लोग, कोई संतरी वंतरी नहीं बनता, कि अगर आप में दम नहीं है लड़ने का, तो भैया एक काम करो, सारे मौलवी दिल्ली के मिल जाओ और ये पंडितों के लिए एक जुलूस निकालो और जाके लड़ लो मुफ्ती साहब से, और जो कश्मीर के अंदर हैं आज़ाद पसंद लोग उनसे कहो कि हम हैं मुसलमान, हिंदुओं को अपने घर लौटाने आए, करके दिखाओ, तब मानेंगे तुम्हारी बात। झूठ का कारोबार तो ख़त्म करो ना, कि बड़ा साहब हमारे साथ जुल्म हो रहा है। अच्छा, वही शख्स जो कहता है कि मुसलमानों के साथ ज्यादती हो रही है, वही शख्स टीवी पर आके कहता है कि नहीं हो रही। मैं आपको एक और मौलवी साहब का बताऊं, वो 2-3 दफ़ा तो मुझे किसी शो में उन्होंने इस तरह गुफ्तगू की कि मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं इनको क्या कहूं। लेकिन एक डिस्कशन में मैंने उनसे सिर्फ ये पूछा कि भाई आप कह रहे हैं हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ जो बोलेगा हम उसका गला घुट देंगे, और अजीब सी ऐसी तल्ख उर्दू बोलते हैं वहाँ के, लगता सच ही बोल रहे हैं। एक उर्दू में ये कमाल वैसे है कि ज़्यादा आप तल्ख उर्दू बोलें या सलीस उर्दू बोलें तो ऐसे लगता है आदमी वाकई सच बोल रहा है। तो मैंने कहा कि आपका मोहम्मद बिन कासिम के बारे में क्या ख्याल है? उन्होंने कहा वो तो मेरा हीरो है। मैंने कहा महमूद गजनवी? उन्होंने कहा हाँ वो भी हीरो है। औरंगज़ेब? वो भी हीरो है। आपके पास अगर क्लिप है तो आप उसको चलाएँ ताकि लोग देख सकें कि एक शख्स कह रहा है और औरंगज़ेब को कहता है वो मेरा वली है। मैंने उनसे पूछा भाई ये इतने बादशाह में से किसी एक ने हज नहीं किया? तो कहते हमें क्या पता।
میرا خیال ہے کیوں نہ ہم وہ کلپ دیکھیں. ناظرین ابھی جس کلپ کی بات طارق فتح صاحب کر رہے ہیں یہ ہندوستان کے ایک ٹی وی سے ہم کلپ لے رہے ہیں, اور اس کلپ میں طارق فتح صاحب ایک مذاکرہ میں ایک ملا صاحب کے ساتھ انگیج ہیں. آپ ملاحظہ کیجیے. اب میں بتا دیتا ہوں کیا ہم اس کو مان رہے ہیں. مولانا صاحب سیدھا سوال کیا ہے ایز اے مسلم, آپ سچ بولیں میں بھی بولوں گا. جی محمد بن قاسم کو آپ ہیرو کیوں مانتے ہیں؟ دیکھیے ان کی تاریخ کو آپ نے کیا پڑھا ہے, ہم نے کیا پڑھا ہے یہ تو ہم جانتے ہیں, آپ کیوں اس کو ہیرو مانتے ہیں؟ ارے کمال کی بات کر رہے ہیں, ہم تو یہ مان رہے ہیں کہ انہوں نے کسی کو پر ظلم نہیں کیا. محمد بن قاسم پھر اب آپ کہیں گے صاحب ظلم کیا, آپ کہیں گے انہوں نے ظلم کیا. ارے جو آپ نے پڑھا ہوا طاہر کی بیٹیاں اغوا کرنے والے, ٹھیک ہے 20,000 ہندو عورتوں کو بھگا کے لے گیا, آپ کا ہیرو ہے؟ دیکھیے آپ دلی میں کتابیں چھاپ کے بانٹ رہے ہیں اور میرے سامنے کہہ رہے ہیں کیا مسجدوں میں کچھ نہیں ہوتا؟ بالکل نہیں ہوتا ہے. اور محمود غزنوی, محمود غزنوی کو کیا کہیں گے آپ؟ کیا وہ ہمارا ہیرو ہے؟ بتائیے ہیرو تھا آج بھی ہیرو ہے اور ہیرو رہے گا. سومناتھ کتنی دفعہ توڑوائیں گے آپ؟ اس کی تاریخ میں تو اٹھا کے دیکھو کیوں ہوا یہ, یہ واقعہ کیوں پیش آیا. اور تیمور, ہم تیمور کی بات نہیں کر رہے ہیں. اورنگزیب ہیرو ہے ہمارا اور ہیرو رہے گا. آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ آپ چور اور قاتلوں کو ہیرو بنا دیا. آپ کے لیے چور ہوں گے نا وہ, باپ کا ہمارے لیے وہ ولی ہے. باپ کا قتل کیا نہیں؟ دیکھیں کیوں کیا, بیٹے کا قتل کیوں کیا؟ آپ یہ دیکھیے کہ 152 مندروں میں انہوں نے آج تک جاگیریں لگی ہوئی ہیں, اورنگزیب نے لگائی ہوئی. حج کیا انہوں نے؟ ارے حج کیوں نہیں کیا؟ نہیں کیا, کوئی وجہ رہی ہوگی نا. ارے مولانا پیسے کم پڑ گئے تھے ان کے پاس. مولانا طارق فتح صاحب یہ کلپ ہم نے دیکھا, بتائیے اب اس کلپ میں جو مولوی صاحب کہہ رہے ہیں یہ ننگے ہو گئے. اچھا ننگے تو ہو گئے, میں یہاں پہ ایک نئی بات چھیڑنا چاہتا ہوں. مجھے یہ آنیسٹ بھی لگتے ہیں, جیسا یہ سوچتے ہیں ویسا کہہ رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ہمارے کمیونٹی کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو میری طرح ٹائی بھی پہنے ہوئے ہیں, آپ کی طرح ٹائی بھی پہنے ہوئے ہیں, جو شاید 2 گلاس شراب کے بھی پی لیں گے, یعنی عمران خان ٹائپ کے لوگ, رنگ رنگیلیاں بھی کر لیں گے. میں نام نہیں لینا چاہتا, بہت سارے محمد علی جناح ٹائپ کے بہت سارے لوگ ہیں سر, کوئی ایک دو آپ نام لے رہے ہیں, لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں. اچھا وہ کر, مگر وہ اس مولوی سے زیادہ خوفناک ریئیکٹ کریں گے. غدار وہ آپ کو کہیں گے, ہندوؤں کا ہندوستان کا ایجنٹ آپ کو کہیں گے, غدار پاکستان کہیں گے, اسلام مسلمانوں کا دشمن کہیں گے. تو ان لوگوں کو کیسے کنونس کیا جا سکتا ہے؟ ان کو کنونس کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ان کو وہ جس گٹر میں رہ رہے ہیں وہیں رہنے دیں آپ, ان کو دھونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ تاریخ جو ہے ان کا جواب دے گی. آپ مجھے بتائیے کہ ہندوستان کے ساتھ ٹریٹر کون تھا؟ ٹریٹر کون ہے جس نے ہندوستان کے بازو کاٹے یا جس نے ہندوستان کی اسپرٹ کو ڈیفینڈ کیا؟ ایک ہندوستان میں آپ 5,000 سال سے رہ رہے ہیں, آپ کا جو فلسفی ہے کہ ہندوستان کو کاٹو اور اس کے 2 ٹکڑے کرو, کیونکہ ہندو جو ہے وہ میجورٹی میں اور ہم ایسے سپیریئر لوگ ہیں کہ ہم ہندو میجورٹی کے اندر نہیں رہ سکتے, اور اگر رہیں گے تو بلیک میل کر کے رہیں گے, مسلم پرسنل لاء پہ رہیں گے, شریعہ نافذ کریں گے, پولیگمی کریں گے, 16 سال کی بچی سے شادی کرنے کا حق رکھتے ہیں. تو کون ٹریٹر ہے اس میں, محمد علی جناح ٹریٹر ہے یا مہاتما گاندھی ٹریٹر ہے؟ جناح ہی ٹریٹر ہوا نا, بامبے سے الیکٹ ہوا اور بجائے اس کے کہ بامبے کو ریپرزینٹ کرے وہ کراچی کو ریپرزینٹ کرنے لگ گیا. آپ کے یہاں اس ملک میں ڈیموکریسی, کینیڈا میں, انڈیا میں اس ٹائپ کی حرکت کرنے والا دوسری ٹائم پہ الیکٹ نہیں ہو سکتا. کوبیک کا الیکٹڈ آدمی کوبیک کے اگینسٹ تو نہیں کام کر سکتا نا. تو یہ تو آپ کی حالت ہے. اب وہ یہ مولوی صاحب تو غصے میں سچ بول پڑے, کیونکہ غصے میں سچ بولتا ہے آدمی یا دارو وارو پی کے بولتا ہے. طارق صاحب میں یہاں پر یہ سوال ضرور آپ سے پوچھنا چاہوں گا, چونکہ بہت سارے پاکستانی جو پراپیگنڈا پہ بلیو کرتے ہیں یا وہ انڈین جو اینٹی مودی رجیم ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہندوستان میں سیکولرزم کا جو نقشہ ہے وہ خراب ہو رہا ہے. دیکھیں مودی صاحب کو ایسے پرائم منسٹر نہیں ہیں جن پہ کرٹیسزم نہ کی جائے. ابھی انہوں نے میں نے تو ٹویٹ بھی کیا ان کے اگینسٹ, انہوں نے کہا کہ ہم فارن پالیسی میں انہوں نے کہا کہ مڈل ایسٹ سے ہم اسکالرز بلوائیں گے ٹو فائٹ اسلامک ایکسٹریزم. میں نے کہا یہ تو آپ ایسا ہی کر رہے ہیں کہ انہوں کینسر بڑھانے کے لیے ایک اور کینسر کر دیں. وہ اور بات ہے, ان پہ تنقید ہوتی ہے اور وہاں ڈیموکریسی ہے. مودی صاحب کی پالیسیز کی وجہ سے بہار کے الیکشن میں بی جے پی کو شکست ہوئی. ابھی آپ دیکھیے ود ان دا بی جے پی بہت زبردست ڈسکشن فائٹنگ بیچ میں ہو رہی ہے. بڑے بڑے جو بی جے پی کے لیڈرز ہیں دے آر میٹنگ, لیکن ساتھ ہی مودی صاحب اس وقت ماسکو میں بیٹھے ہوئے ہیں
और रूस के साथ उनका, तो किसी भी डेमोक्रेसी में जो लीडर होता है रूलिंग पार्टी का या प्राइम मिनिस्टर होता है, उससे गलतियां भी होती हैं, उससे प्लस पॉइंट भी होता है। जब उसकी टर्म ख़त्म होती है तो डिसाइड करना होता है वोटर्स ने कि ऑन द बैलेंस ये हमारे लिए अच्छा रहा या नहीं। कांग्रेस ने आज तक ये किया जो नेहरू साहब के 15-16 साल की हुकूमत के बाद ज़रा ज़्यादती हो गई कि वोट बैंक्स का सिस्टम शुरू किया कि वो लोग जिनको राइट्स दिए गए क्योंकि वो बैकवर्ड हैं, चाहे ट्राइबल्स थे या दलित क्लास थी, उनको और ख़ास तौर पे मुसलमानों को, उनको यूज़ किया गया फॉर वोटिंग इन वन वे कि वो मुल्क के मसाइल पे ना सोचें, वो ये कहें कि हमारी कम्युनिटी के लिए कौन अच्छा है। जब ये आ जाता है कि आपकी कम्युनिटी के लिए कौन अच्छा है तो फिर आप मुल्क के बारे में नहीं सोचते, आप कम्युनिटी का सोचते हैं। अब ये सोचिए कि हिंदुस्तान के पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में आपको हर टाइप का हिंदू मिलता है, राइट विंग है, लेफ्ट विंग है, कांग्रेस का है, कम्युनिस्ट पार्टी का है, जिधर भी देखिए सुब्रमण्यम स्वामी जैसे लोग हैं जो पूरी पूरी हुकूमत को केस कर कर के गिरा रहे हैं, दूसरी तरफ कांग्रेस के लोग हैं, बहुत ही काबिल सियासतदान हैं, जैसे केरला से वो अपने शशि थरूर हैं, वेरी केपेबल पीपल। वो सब इस बेसिस पे नहीं लड़ रहे कि हिंदुओं के लिए कौन अच्छा है, उनका इख्तलाफ है हिंदुस्तान के लिए कौन अच्छा है। मुस्लिम कम्युनिटी को देखिए, वो ये नहीं, उनमें डिवीजन नहीं है, वो ब्लॉक वोटिंग की बात करें कि अब की बार किसको दिया जाए वोट। जहां आप देखिएगा बिहार के अंदर भी इलेक्शन हुआ, जो मुसलमान एक पार्टी गई वहाँ महाराष्ट्र से, उन्होंने उसी डिस्ट्रिक्ट्स में काम किया जहाँ मुस्लिम मेजॉरिटी है। तो जब आपने ये तय किया है कि ये ब्लॉक वोटिंग होगी कि फॉर एग्जांपल हमारे टोरंटो में भाई इटालियन सब एक को दें, ये किसी ज़माने में होता था, लेकिन जो मेच्योर्ड कम्युनिटी होती है, जैसे आप जहाँ ये इंटरव्यू ले रहे हैं, यहाँ को 6 मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट आपने बताया जो सब के सब हिंदुस्तान कैनेडियन सिख हैं, लेकिन सब आपस में कैनेडियन सिखों के अगेंस्ट लड़के जीते, तीनों पार्टियों के कैंडिडेट सिख थे। हिंदुस्तान में ये नहीं हो रहा। हिंदुस्तान में अगर यूपी के अंदर आज़मगढ़ या वो जो एमपी हैं जिनकी भैंस भाग गई थी, चोरी हो गई थी, या मैं नाम भूल रहा हूँ उनका, जिन्होंने अभी इल्ज़ाम लगाया कि आरएसएस के लोग होमोसेक्सुअल होते हैं, वो वोट बैंक करते हैं कि मुसलमानों के लिए कौन सी पार्टी बेहतर है। कोई ये नहीं कह रहा मुसलमानों के लिए हिंदुस्तान के लिए कौन सी पार्टी बेहतर है, और इसमें मुसलमान पीछे रह गया। एक मैं आपको डिस्ट्रिक्ट की बात करूं, दिल्ली से थोड़ा दूर है, मेवट है या मियो मुसलमान कहलाते हैं, इंडिया के सबसे बैकवर्ड एरिया, उसके अंदर कोई, मैंने सुना है, मैंने जाके देखा तो नहीं है, हमारी एक दोस्त हैं जो बहुत उनके साथ वहाँ काम कर रही मुसलमान औरतों के साथ, एजुकेशन है ही नहीं मुसलमान लड़कियों की। जब आपका एम्फेसिस ये हो कि 18 साल की उम्र शादी की घटा के 16 की जाए, तो आप तो यही कह रहे हैं ना कि बच्ची को पकड़ के फौरन शादी करा दो ताकि वो बच्चे जने, उसकी ज़िंदगी ना रहे, आप पॉलीगमी को डिफेंड कर रहे हैं। पूरा एम्फेसिस मुस्लिम कम्युनिटी का ये हो जाए कि हमारे लिए कौन है मुस्लिम पर्सनल लॉ कौन बचाएगा, जबकि मुसलमानों को ये चाहिए कि सिंगल लॉ हो और कहें कि हम वी आर इक्वल टू एवरी अदर इंडियन, एंड मज़हब से हमें तफरीक ना किया जाए, हमें हमारी कॉन्ट्रीब्यूशन कंस्टिट्यूएंसी, चाहे अगर हम महाराष्ट्र में हैं, यूपी में हैं, जहाँ पे भी हैं, कश्मीर में हैं, हम क्या कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं फॉर इंडिया, वो सेंस नहीं है। देखिए, हम सेकुलरिज्म की जब बात कर रहे हैं, और आप इत्तेफाक से उन्हीं दिनों इंडिया में थे जब आमिर खान का मसला बहुत बड़ा मसला बन गया, तो आप क्या कमेंट करेंगे? बेचारा फंस गया वो, देखिए वो एक्टर है, उसको क्यों दानिश्वर बना रहे हैं आप? और वो बहुत ही सुथरा आदमी है, देखिए वो उससे ज़्यादा सेक्युलर कौन होगा, कि वो हज पे भी जाता है, उसकी बीवी हिंदू है, उसके बच्चे ठीक हैं। उसने मेरे ख्याल गलती से कह दिया कि किरण ये कहती, घर गया होगा, बहुत पिटाई हुई होगी, क्योंकि वो बीवी के कंधे पर उसने बंदूक चला दी कि साहब बड़ा मुश्किल है, हमें मुल्क छोड़ना पड़ेगा। आमिर खान को क्या पता आम हिंदुस्तानी के क्या मसले हैं? सुपरस्टार है, सुपरस्टार, ये बिलियनेयर्स हैं, इनकी मुलाकात ही, चाहे वो यानी
अमिताभ बच्चन हो या आमिर खान हो, इन लोगों को आम आदमी, आम हिंदुस्तानी का क्या पता। इनकी सिर्फ मुलाकात उस हिंदुस्तान आम हिंदुस्तानी से होती सेट पे, जो इनका चेंज कर रहा है, आगे पीछे मेज़ कुर्सी हटा रहा है। तो ये तो खाम खा के दानिश्वर बन गए ना, क्योंकि इनकी आवाज़ अच्छी है, उर्दू अच्छी है। और इंडिया में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, जो इंडिया में उर्दू की इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स है कि हिंदुस्तान में कोई उर्दू बोल दे तो वाह वाह तो हो ही जाती है उसकी। कैसा भी आप स्टूपिड सा शेयर कर दें कि मुझे चाय पिलाओ, तो लोग कहते हैं वाह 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 वाह, आधा बर्ज मुकर्र। और ये इसको मिसयूज़ पाकिस्तान भी करता है, इसको मिसयूज़ करते हैं यूपी और उस एरिया के मुसलमान भी, कि वो खामखा दानिश्वर लगते हैं। एक अजीब बेवकूफ़ सा आदमी ऐसे लगता है बहुत बड़ी बात कर रहा है, क्योंकि वो उर्दू में कह रहा है। ये पिछले 200-300 साल का असर तो है ना, 60 साल में तो नहीं ख़त्म होगा। देखिए, जैसे जावेद अख्तर हैं, शबाना आज़मी हैं, बहुत काम की बातें करते हैं, दानिश्वर लोग हैं। उन्होंने इस मौजू पे बात भी की, जावेद अख्तर साहब के मैंने इंटरव्यू देखे, आपकी शायद मुलाकातें भी रही होंगी। तो क्या वो हिंदुस्तान में मुस्लिम कम्युनिटी को सेकुलरिज्म की तरफ लाने के लिए, कोई इनका माइंड सेट चेंज करने में किरदार अदा कर सकते हैं? कर सकते हैं, खुद सेकुलर हैं। बताइए, जावेद अख्तर से ज़्यादा कौन सेकुलर होगा, या शबाना से? वो किसकी बेटी हैं, वो तो बहुत बड़े इंटेलेक्चुअल की, कैफी आज़मी की। एक उनका वहीं इंदौर में ही मेरे साथ जो लिटरी फेस्टिवल में आई वाज देयर, कमाल के लोग हैं। लेकिन ये बहुत कुछ और कर सकते हैं, इनको खुल के आना चाहिए मौलवियों के अगेंस्ट, छुप छुप के नहीं, डर डर के नहीं, खुल के आना चाहिए कि ये अब नहीं चलेगा। मौलवियों के अगेंस्ट या उस माइंडसेट के अगेंस्ट जिसकी मैंने बात की, वो टाई वाले लोग, वो टाई वाले हों, मौलवी को आप पहले टंगड़ी देंगे, खुद ही ढांचा गिरेगा। ये ब्लैकमेलिंग पावर पाकिस्तान में मौलवी का इतना नहीं जितना इंडिया में। मतलब कौन है ये जमीयत उलमा इस्लाम और हिंद वाले? इन्होंने ठेका लिया हुआ है, मुसलमान की फैक्ट्री लगाई हुई है, फतवे दर फतवे। अब तो अरुण शूरी ने पूरी किताब इनके फतवों की छाप दी, सब नंगे हो गए उसके अंदर। इन्होंने क्या कुछ नहीं किया मुसलमानों को बैकवर्ड करने के लिए, क्या कुछ नहीं कर रहे ये लोग। ये अरबी लिबास कौन पहना रहा है हिंदुस्तानियों को? क्या आज इंडिया में खुदा हाफिज़ नहीं कोई कहता? सब अल्लाह हाफिज़ कह रहे हैं, नमाज नहीं कहते, सलात कह रहे हैं। ये क्यों हो रहा? किसी का तो पैसा चल रहा है ना हिंदुस्तान में। सऊदी अरेबिया का इन्फ्लुएंस दुनिया भर में है, लेकिन हिंदुस्तान के, फॉर एग्जांपल, मैं आपको छोटा सा एक, मैंने तस्लीमा नसीन वहाँ रहती हैं, वो ना अल्लाह में यकीन करती हैं ना प्रॉफिट मोहम्मद में, शी इज़ एन एथियस्ट। उसकी जान खतरे में रहती है हर वक्त। दूसरा मैं कैरेक्टर मोहम्मद सलीम को लूँगा, जो कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सिस्ट के प्रोमिनेंट लीडर हैं, कम्युनिस्ट हैं, तो वो भी किसी अल्लाह में नहीं बिलीव करते और मोहम्मद में नहीं बिलीव करते। मुसलमानों, हिंदुस्तान के मुसलमानों को शौक है तस्लीमा नसरीन की पिटाई करने का, लेकिन मोहम्मद सलीम को कोई हाथ नहीं लगाता है। क्या फ़र्क है? एक अमेरिका को हर वक्त गाली देता है और दूसरा अमेरिका को गाली नहीं देती। तो अब इस्लाम हिंदुस्तान में एक चीज़ का मतलब है, आप एंटी अमेरिकन हो। एंटी अमेरिकनिज्म इज़ अ कोड वर्ड जिसके अंदर आप एंटी इंडिया भी हो सकते हैं छुपके, आप एंटी हिंदू भी हो सकते हैं, आप एंटी एथियस्ट भी हो सकते हैं, आप उस सब को कहते हैं एंटी अमेरिकन। और जैसे मैंने पहले कहा कि अमेरिका ने हिंदुस्तान के मुसलमानों का आज तक कुछ नहीं बिगाड़ा, उसके बावजूद आपको शायद ही कोई मिलेगा इंडिया का मुसलमान जो एंटी अमेरिकन ना हो, और ये भी कि उसने अमेरिका का वीज़े के लिए अप्लाई किया हुआ होता है। मुझे किसी ने कहा कि हम तो नहीं जाते, मैंने कहा आप ऐसा करिए, मुझे वो शख्स बताइए जिसको अमेरिका का वीज़ा मिला हो और उसने फिर उसके बाद वो वीज़ा फाड़ दिया हो। वो एक, आप 200 मिलियन लोग हैं, कोई तो मिलेगा ना। 200 मिलियन का 20 करोड़ होते हैं जी, बिल्कुल। 20 करोड़ में एक आदमी तो बताइए ना जो अमेरिका का वीज़ा फाड़ रहा हो, या जो इंडिया से अमेरिका गया हो और उसने कर दिया हो। ये सारे हिंदुस्तानी मुसलमान आसरा नुमानी, जो हिंदुस्तानी मुसलमान कह रहे हैं, उसके तो दुश्मन है ना। तो फिर तो ये सोच जो है, जिसमें एक सेक्युलर इंडिविजुअल ह्यूमन बीइंग की लिबर्टी को रिकग्निशन ना हो और ट्राइबलिज्म हो, क्या हम एक उम्मत में हैं, जिसमें हिंदुओं में भी कास्ट सिस्टम है ये सब, लेकिन वहाँ तो रिकग्नाइज करके कास्टिज्म के अगेंस्ट मूवमेंट चल रही है ना, अब से नहीं, 100 साल से, विवेकानंदा के ज़माने से। कैसा कैसा
इंडिया ने कैरेक्टर नहीं पैदा किया हिंदुओं में से जिसने रेफॉर्मेशन की बात ना की। हमारे यहाँ तो कोई है ही नहीं। तारिक फतेह साहब बहुत शुक्रिया। जब भी आपसे बैठक होती है इस बिला तकल्लुफ तजिया में, बिला तकल्लुफ गपशप में, तो जी चाहता है आपसे ना ख़त्म होने वाली बातें करें। आपसे शायद हम मकम्मल इत्तेफाक़ भी नहीं करते, मगर आपसे इख्तलाफ़ भी नहीं कर सकते बहुत सारी बातों पे, मगर फिर बात करेंगे। आपसे बहुत सारे मौजूदात पर बात करना चाहते हैं, फिर हम एक सेशन जल्द ही रखेंगे। आज स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया, और नाज़रीन हमारा प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया।